हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो हमारे कार के एयर फिल्टर के ऊपर और एयर फिल्टर के ऊपर ये जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने जा रहा हूँ शायद इससे पहले आपने कभी नहीं सुनी होगी। और स्पेशली महिंद्रा ओनर के लिए तो ये वीडियो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली, क्योंकि आज जो मेरे पास गाड़ी है वो है महिंद्रा TUV 300 और इस TUV की मैं सर्विस कर रहा हूँ। अब सर्विस में आप लोग जानते हैं कि एयर फिल्टर भी चेंज होता है, इंजन ऑयल भी चेंज होता है, ऑयल फिल्टर भी चेंज होता है और भी कई सारी चीज़ें होती है। लेकिन आज की ये जो वीडियो है स्पेशली एयर फिल्टर के ऊपर मैं बना रहा हूँ, क्योंकि एयर फिल्टर हमारे इंजन को प्रोटेक्ट करने के लिए एक मेन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्यों? क्योंकि हमारा जो एयर फिल्टर है इसका काम होता है डस्ट को रोकना, एयर के अंदर जो डस्ट है उसको रोकना। और अगर वो डस्ट को रोकने में कामयाब नहीं होगा तो क्या होगा, हमारे इनटेक में चली जाएगी डस्ट। इनटेक में सबसे पहले टर्बो तक पहुंचेगी, टर्बो को खराब करेगी, टर्बो के बाद वो इंजन के अंदर जाएगी तो इंजन को भी डैमेज करेगी। तो डस्ट को हमको रोकना होता है, प्रोटेक्शन के लिए लगाते हैं एयर फिल्टर। और टाइम टू टाइम इस एयर फिल्टर को हमको क्लीन करना होता है और क्लीन करने के साथ एक चेंज करने की लिमिट होती है। तो आज इस लिमिट के ऊपर ही मेरा एक ध्यान गया, तो मुझे लगा कि आपका भी ध्यान इस तरफ दिलाना चाहिए। अब ये जो मेरे पास गाड़ी है ये गाड़ी है TUV। अब TUV के अंदर जो टर्बो लगा हुआ है, ये टर्बो इस सेगमेंट का सबसे महंगा टर्बो लगा हुआ है। ये आप लोग भी जानते होंगे, कुछ लोग स्पेसिफिक इस फील्ड से हैं तो जानते हैं। इस सेगमेंट का सबसे महंगा टर्बो इसी गाड़ी के अंदर लगा हुआ है। इसमें लगा हुआ है ड्यूल टर्बो, और ड्यूल टर्बो इसको अगर चेंज करेंगे तो अप्रॉक्स 80,000 रुपीज का इसका प्राइस होता है। अब देखिए टर्बो चार्जर जब खराब होता है, कैसे खराब होता है, इसका मेन कॉज होता है एयर इंटेक, राइट। एयर इंटेक का खराब हो जाना या फिर ऑयल का खराब हो जाना। मतलब इंजन ऑयल अगर आपका खराब चल रहा होगा, लुब्रिकेट पूरा नहीं होगा, तो उस कंडीशन में भी टर्बो खराब होता है। और सेकंड कंडीशन कब होती है, जब हमारा एयर फिल्टर चोक हो जाता है, सक्शन उसको बराबर नहीं मिलता, टर्बो पे लोड पड़ता है, तो उस कंडीशन में टर्बो खराब होता है। अब पहला कॉज तो हम छोड़ देते हैं क्योंकि वो है इंजन ऑयल का, उसके ऊपर मैं बाद में कभी बात करूंगा। अभी जो मैं बात कर रहा हूं आपको एयर सक्शन के ऊपर, यहां से एयर सक्शन होता है, इससे पहले लगा होता है यहां पे एयर फिल्टर। ये मैंने खोल के रखा है एयर फिल्टर, ये एयर फिल्टर का कवर है, ये यहाँ पे लगा होता है। यहाँ से आप ये जो डस्ट देख रहे हैं ये डस्ट फिल्टर होती है और क्लीन एयर जाती है हमारे इस टर्बो के अंदर। नॉर्मली एवरी सर्विस पे एयर फिल्टर चेंज किया जाता है। एवरी सर्विस कुछ लोग 5,000 पे कराते हैं, कुछ लोग 10,000 पे कराते हैं, कई बार 20,000 पे भी लोग कराते हैं। लेकिन मेरा रिकमेंडेशन होता है कि 10,000 पे आप सर्विस करा दीजिए। अभी एवरी सर्विस पे चेंज होता है 10,000। इससे पहले भी मैं बीच में बोलता हूँ कि एक बार इस एयर फिल्टर को क्लीन कर लीजिए। क्यों? टर्बो खराब होने की नौबत आए, या इंजन में प्रॉब्लम आने की नौबत आए, या फिर पिकअप डाउन हो, आप उतना फ्यूल खर्च कर लें, तो उससे अच्छा है कि टाइम पे आप एयर फिल्टर को क्लीन करें या रिप्लेस करें। एयर फिल्टर जितनी भी एटमॉस्फेयर में डस्ट होती है, जब आप रोड पे चल रहे होते हैं, हाईवे पे चल रहे होते हैं, तो एयर के अंदर जो डस्ट होती है, धूल मिट्टी के कण होते हैं, उसको रोकता है, उसको अपने में स्टोर कर लेता है और क्लीन एयर को ऊपर जाने देता है। लेकिन एक टाइम के बाद उसकी लिमिट खत्म हो जाती है। अब वो टाइम कब हो सकता है ये देख लीजिए। टाइम हो सकता है आपकी कंडीशन के हिसाब से, आप किस कंडीशन में कार को ड्राइव करते हैं। कई बार लोग बहुत अच्छी रोड पे ड्राइव करते हैं, वहाँ धूल वगैरह नहीं होती है, तो उस कंडीशन में इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाया जा सकता है। लेकिन हमारे इंडिया में मुझे नहीं लगता ऐसी कोई भी जगह होगी जहां धूल वगैरह ना हो, मिट्टी वगैरह ना हो। हाँ, कम और ज़्यादा ज़रूर हो जाती है। अगर किसी आप गांव वाले इलाके में जाएंगे, गांव देहात के इलाके में, तो देखेंगे वहां तो कच्ची सड़कें हैं, धूल उड़ रही है, यानी कि कच्ची मिट्टी है, रोड खराब है, उस कंडीशन में धूल बहुत ज़्यादा है। तो कई बार तो ऐसा होता है कि 2 किलोमीटर में आपने इतनी धूल फेस कर ली, इतनी धूल आपको मेरे ख्याल से 100 किलोमीटर पे भी नहीं मिलती। तो वो एक कंडीशन हो गई। दूसरी चीज़, अगर आप हाईवे पे भी चल रहे हैं तो आप कितना भी क्लीन हाईवे पे ले लीजिए, लेकिन वहाँ पे डस्ट रहती है, थोड़ी बहुत ज़्यादा या थोड़ी बहुत कम। अब इस एयर फिल्टर का काम है उस डस्ट को फिल्टर करना। अब जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैं आपको बता रहा हूँ। यह है महिंद्रा का फिल्टर का पहले प्राइस बता देता हूँ। 645 रुपीज़ का सिर्फ ये फिल्टर आता है, बहुत ज़्यादा महंगा नहीं आता है। अगर टर्बो का प्राइस देखेंगे तो 80,000 और ये सिर्फ 650-700 रुपये, ज़्यादा तो कोई भी ये चाहेगा कि साहब मेरा इंजन प्रोटेक्ट रहे, इंजन सेफ रहे, टर्बो मेरा जल्दी ख़राब ना हो, तो वो चाहेगा कि साहब मैं इस फिल्टर को टाइम से ज़रूर चेंज कर दूं। लेकिन कंपनी का क्या रिकमेंडेशन है ये दिखा देता हूं मैं आपको। कंपनी कहती है कि साहब रिप्लेस फिल्टर एलिमेंट एवरी 40,000 किलोमीटर। देख रहे हैं, एवरी 40,000 किलोमीटर अंडर नॉर्मल ड्राइविंग कंडीशन। एंड सेकंड क्या कहती है, सेकंड अंडर एक्सट्रीम डस्ट कंडीशन रिप्लेस एट 20,000 किलोमीटर। मतलब एक्सट्रीम डस्ट की कंडीशन में आप जा रहे हैं तो आप इसको 20,000 पे चेंज कीजिए, और वैसे आप इसको कितने पे चेंज करेंगे, 40,000 किलोमीटर पे। तो भाई साहब 40,000 किलोमीटर मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा होते हैं। 40,000 किलोमीटर लगभग कई बार लोग साल भर में गाड़ी नहीं चला पाते, 2-2 साल में नहीं चला पाते गाड़ी। और अगर आपने कभी एयर फिल्टर ध्यान दिया है, चेंज करते समय आपकी गाड़ी का कभी एयर फिल्टर चेंज हुआ हो और आपने निकाल के उसको देखा हो कि कितनी डस्ट उसके अंदर रहती है, जो कि आप सर्विस 5,000 या 10,000 पे करा रहे होते हैं,
तो अब सोचिए 40,000 तक उसकी 4 टाइम डस्ट, 4 गुना डस्ट इसके अंदर कलेक्ट होगी। कलेक्ट होने के बाद क्या आपको नहीं लगता कि इसके स्पेस यानी कि ये जो पूरा एरिया है ये चोक हो जाएगा और टर्बो पे लोड पड़ेगा? अब इस फिल्टर की खासियत थोड़ी सी है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन अभी पहले मैं आपको फिल्टर दिखा दूँ कि फिल्टर जो मैं इसमें से खोला वो कैसा निकला है। और वो फिल्टर लगभग 10,000 किलोमीटर का चेंज हुआ है। इससे पहले 10,000 किलोमीटर पहले इसकी गाड़ी की सर्विस हुई थी। 10,000 किलोमीटर में नीचे जो डस्ट दिख रही है आपको, ये है डस्ट कितनी जमा है नीचे, ये देख रहे हैं, मतलब उठाई जा सकती है, ऐसी है। ऊपर देखने लायक तो क्या ऐसी है कि इसको उठा के कलेक्ट किया जा सकता है। मैं इसको अभी वैक्यूम से क्लीन करूंगा। आपको फिल्टर दिखाता हूँ, फिल्टर एलिमेंट ये है इसका फिल्टर एलिमेंट। अब इस फिल्टर एलिमेंट को सिर्फ मैंने एक बार ऐसे झाड़ा है, ये देखिए अभी दोबारा झाड़ा तो फिर ये इतना निकला। एक बार झाड़ा था तो ये डस्ट निकली थी, देख रहे हैं अभी कितनी तो इसके नीचे चिपक गई। और दूसरी बार में ये है, ये एलिमेंट में इसके डस्ट है। अभी कितनी इसके अंदर चोक हो चुकी होगी। और मुझे नहीं लगता कि इतनी ज्यादा इसकी लाइफ होगी कि ये 40,000 किलोमीटर तक डस्ट रोक पाएगा। और डस्ट रोक भी देगा तो क्या फ्री फ्लो एयर को अंदर जाने देगा? क्योंकि क्या होता है ना कि हमारा जो टर्बो है, टर्बो एयर को सक्शन करता है बहुत तेजी से। अब उसको चाहिए कि फ्री फ्लो मतलब अनरिस्ट्रिक्टेड एयर इसको मिले ताकि वो अच्छे से इंटेक तक पहुंचा सके। और इंटेक तक अच्छे से पहुंचाएगा तो क्या होगा, गाड़ी को बूस्ट अच्छा मिलेगा। लेकिन यहीं पे अगर एयर फिल्टर मान लीजिए कि वो डस्ट को रोक भी पा रहा है, डस्ट को रोक पा रहा है, तो खुद में उसके इतने ब्लॉकेज होंगे कि वो फ्री फ्लो एयर को अंदर नहीं जाने देगा। जब अंदर नहीं जाने देगा तो अननेसेसरी टर्बो पर पड़ेगा लोड, टर्बो पे लोड पड़ेगा तो टर्बो खराब होगा। कंपनी इसका तो रिकमेंडेशन करती है कि साहब सिर्फ 700 रुपये की, लगभग 645 रुपये की चीज़ को आप चेंज कीजिए 40,000 किलोमीटर के बाद। लेकिन ये टर्बो जो 80,000 रुपीज़ का है, अगर ये ख़राब हो गया तो क्या इसकी वारंटी आती है? इसकी वारंटी उसके बाद नहीं होती। अब इस फिल्टर में थोड़ा नया क्या है वो बता देता हूं मैं आपको। इस फिल्टर के अंदर जब हम ये एलिमेंट चेंज करते हैं, इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल मिलेगा आपको, ऑयल स्टिकनेस होती है उसमें। अब वो ऑयल कैसा होता है ये दिखा देता हूँ। थोड़ा सा ये चिपचिपा सा है, ये चिपचिपा ऑयल ये क्या करता है, ये डस्ट को अपने में चिपका लेता है। तो डस्ट को अपने में चिपका लेगा तो इनकी टेक्नोलॉजी होगी कि ठीक है भाई साहब थोड़ा डस्ट को ज़्यादा रोक पाएगा। लेकिन इतना ज़्यादा रोक पाएगा मुझे ऐसा लगता नहीं है, क्योंकि अभी मैंने इसका 10,000 किलोमीटर चला हुआ फिल्टर खोला है। गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम क्या थी? गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम ये थी कि गाड़ी दब रही थी, गाड़ी खुल के नहीं चल रही थी। और जिस कंडीशन में एयर सफिशिएंट ना मिल रही हो इंजन को, उस कंडीशन में भी गाड़ी ऐसी दब के चलती है, मतलब एक लैग फील होता है गाड़ी के अंदर। और गाड़ी के अंदर ओवर हीटिंग का भी इशू आता है। तो मैंने तो फिलहाल इसका वेट नहीं किया, इस फिल्टर को रिप्लेस कर रहा हूँ मैं। फिल्टर की कंडीशन मैंने आपको दिखा दी। इनके फिल्टर थोड़े से अलग होते हैं और यही वाले फिल्टर अभी स्कॉर्पियो, थार वगैरह सब में दे रहे हैं ये लोग। तो मैं तो ये सजेस्ट करूंगा कि जब आप गाड़ी की सर्विस कराएं तो एयर फिल्टर को जरूर चेंज कर दीजिए। 40,000 किलोमीटर का प्लीज वेट मत कीजिए। कंपनी का रिकमेंडेशन है, किस हिसाब से वो जानते होंगे, उन्होंने फिल्टर के अंदर क्या R&D की है, क्या क्या चीजें चेंज की हैं वो उनको पता होगा। लेकिन ये महिंद्रा के पास है इस वाले फिल्टर की R&D। मोस्टली कार के अंदर अभी वो पेपर फिल्टर्स आते हैं और उनको वो टाइम पे चेंज करने के लिए कंपनी बोलती भी है। ये छोटी सी वीडियो थी मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से। आपको अगर अच्छी लगी तो जरूर लाइक कर दीजिएगा और मन में अभी भी कुछ सवाल रह गया हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।